हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। हाँ तो भैया हमारे सामने उस्ताद जी हमारे बैठे हैं और मैं हूँ और मेरे सामने पार्टनर हैं जो कि हम लोग तीनों लोग डिस्कस कर रहे हैं काम के बारे में। और देखिए हम लोग दूसरे बिल्ला से आके यहाँ काम स्टार्ट कर रहे हैं। एक बिल्ला फाइनल हुआ फिर दूसरे बिल्ले में काम स्टार्ट कर रहे हैं। ये हमारे दोनों भाई हैं जो कि इंसुलेशन लगा रहे हैं पीपीआर के पाइप में। उसके बाद यहाँ मैं और मेरा पार्टनर दोनों एक साथ भी काम कर रहे हैं। आप बाहर का सीन देख सकते हैं। उसके बाद छुट्टी हुआ तो मैं और मेरा पार्टनर हमारे उस्ताद जी और हमारे साथ जो हैं देख सकते हैं ये लोग सब लोग जा रहे हैं इसलिए कि छुट्टी हो चुका है। मिलते हैं।